तो चलो मैं अपनी इस ड्राइंग को पूरा कर लेता हूँ। अरे ये क्या? अरे पापा, आपने मेरे सारे कलर खत्म क्यों किए? अरे टिंकू, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता। अरे मम्मी देखो, पापा ने मेरे सारे के सारे कलर खत्म कर दिए। अच्छा, अरे चमन, तुमने ऐसा क्यों किया? अरे नहीं पिंकी, ये झूठ बोल रहा है। अरे हाँ, आइडिया। तो लाओ टिंकू, तुम मुझे अपनी कलर की प्लेट दो। तो अब मैं अंदर से अपनी कैंडी को इस प्लेट पर निकाल लेती हूँ अरे वाह कैंडी। और अब मैं इनको इन सभी ग्लासों में अलग अलग कर लेती हूँ। तो चलो, अब मैं इसमें थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से मिला लेती हूँ और अब मैं इसे इस सिरिंज में भरकर इस प्लेट में अच्छे से सेट कर लेती हूँ। अब ठीक है, तो ये लो टिंकू, तुम अपने कलर। अरे अब क्या करूँ? अरे वाह मम्मी, तो चलो अब मैं जल्दी से अपनी ड्राइंग को पूरा करता हूँ। अरे वाह मम्मी, ये तो बहुत अच्छे हैं। मम्मी पापा से प्यार करने वाले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करो।